Good morning, 10th class friends. Today we are starting our chapter number 8, that is the wind, storms and cyclones. I hope we are studying well because exams are near. P22 examinations are now we are conducting. Okay, so you have to write exam well, and I hope you already finished your homeworks during these days. And now we are starting chapter number 8. Several natural phenomena takes place on our earth. Okay, so देखिए बहुत सारे नेचुरल फिनोमिनन्स होते हैं जो हमारे अर्थ पर होते रहते हैं. These are winds, storms, cyclones, rain, thunder, lightning, etc. Some of these are useful while other may cause massive destruction. कुछ तो देखिए उनमें से जो है जरूरी होते हैं, जैसे रेन वगैरह है, विंड का देखिए ब्रीज का फ्लो होना है, ठीक है. लेकिन कुछ जो है मासिव डिस्ट्रक्शन मतलब बड़े स्तर पर जो है वो तहस तहस कर लेते हैं. जैसे कई बार आपने देखा होगा बाढ़ वगैरह आ जाती है, साइक्लोन्स वगैरह आते हैं, ठीक है. इसके अलावा कुछ अर्थक्वेक वगैरह भी कई बार हो जाती है, सुनामीज वगैरह आती है. तो इस टाइप के जो डिस्ट्रक्शंस होते हैं, ठीक है, ये बहुत हैवी डिस्ट्रक्शंस होते हैं और इनके अंदर देखिए लोगों की भी कई बार जान चली जाती है. और देखिए बहुत सारे देखिए जो शेल्टर्स होम्स है या यूँ कहें कि जो होम्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचता है, ठीक है. वेजिटेशंस है, बायोडाइवर्सिटी, उनको भी देखिए काफ़ी ज़्यादा रहता है. सो देखिए लाइफ एंड प्रॉपर्टी को बहुत ज़्यादा मास से डिस्ट्रक्शन करते हैं. The destruction caused by storms, cyclones and excessive rains, etc. are called natural disasters. ये कह रहे हैं ये जो साइक्लोन्स वगैरह या एक्सेसिव रेन होने के कारण होते हैं, इन्हें ही हम क्या कहते हैं? नेचुरल डिजास्टर्स. क्या कहते हैं? नेचुरल डिजास्टर्स. In this chapter you will learn about the basic features concerning wind, storms and cyclones. ठीक है ना. इस चैप्टर के अंदर आपको जो है बेसिक कुछ फीचर्स जो है विंड है, स्टॉर्म्स और साइक्लोन्स हैं, उनको देखिए हम देखेंगे यहाँ पर. बिफोर वी बिगिन you should understand the difference between the wind and storm. देखिए विंड और स्टॉर्म के अंदर आपको जो है डिफरेंस देखना पड़ेगा. विंड का मतलब देखिए सिर्फ हवा होता है जो सिर्फ देखिए कई बार जो ब्रीज के रूप में होती है, स्लो फॉर्म होती रहती है. लेकिन स्टॉर्म्स के अंदर तेज हवाएं, यानी यूं कहें कि कई बार गर्मियों के अंदर धूल भरी आंधियां चलती रहती है या तेज भरे तूफान जैसे हवाएं चलती है जिनके अंदर उनकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है, ठीक है. तो उन्हें हम जो है यहाँ पर कुछ स्टॉर्म कह सकते हैं. देखिए सो विंड इज द मूवमेंट ऑफ एयर इन द एटमॉस्फेयर बट अ वेरी स्ट्रॉन्ग विंड, मतलब बहुत तेज हवाएं जो है वो क्या कहलाएगी? स्टॉर्म. इट इज जनरली अकम्पनीड बाय अ रेन और स्नो एंड ऑफन बाय थंडर एंड लाइटनिंग. ये जनरली देखिए इनके अंदर जो है कभी रेन भी होती है, स्नोफॉल भी होता है, ठीक है ना, बर्फ वाले इलाकों के अंदर, और कई बार इनके अंदर थंडर और लाइटनिंग, ठीक है ना, तेज गर्जनाओं के साथ में बिजली का चमकना वगैरह, ठीक है, ये भी सारा इनके साथ में होता रहता है. देखिए तो वेदर ऑफ अ रीजन इज क्लोजली रिलेटेड टू द विंड पैटर्न्स ऑफ दैट रीजन. ठीक है, अगर किसी देखिए किसी जगह की जो वेदर है किसी रीजन की वो बिल्कुल बहुत ज्यादा रिलेटेड होती है इन देखिए इन विंड पैटर्न से. मतलब कि हवाओं के जो पैटर्न होते हैं, ज्योग्राफी के अंदर देखा होगा विंड के जो पैटर्न्स होते हैं, देखिए कई बार कोल्ड देखिए वो जो मतलब कि एयर करंट्स होते हैं एंड देखिए हॉट एयर करंट्स वगैरह इस टाइप से होते हैं. तो इनका जो है वो वहाँ की जो वेदर है उसके ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंडेंस होता है. मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ देखिए विंड क्या होता है? मेन द wind has two important characteristics. Wind has two important characteristics. देखिए डायरेक्शन एंड स्पीड. डायरेक्शन एंड स्पीड. The direction of the wind is found out by an instrument called the wind wheel. देखिए किसी भी एयर का जो डायरेक्शन है वो हम जो है किसी के द्वारा भी जो है फाउंड कर सकते हैं. वो किसके द्वारा कर सकते हैं? विंड वेन के द्वारा. तो आप कह सकते हो कि विंड वेन ही वो मेजरमेंट हमारे पास देखिए का तरीका है जिसके द्वारा हम जो है डायरेक्शन जो है इसकी पता लगा सकते हैं. और एक दूसरा जो और हमारे पास डिवाइस है देखिए जो विंड स्पीड को पता लगाता है, जिसको विंड स्पीड को उसे हम कहते हैं एनीमोमीटर. क्या कहेंगे? एनीमोमीटर. तो एनीमोमीटर तो हो गया देखिए हमारे लिए किसके? एनीमोमीटर. एनीमोमीटर हमारे लिए हो गया किसके लिए? विंड की स्पीड को बताने के लिए. ठीक है, विंड की स्पीड को बताने के लिए. एंड जो हमारे पास दूसरा जो है विंड वेन. विंड वेन जो है विंड डायरेक्शन. इसको बताता है विंड डायरेक्शन को बताता है. विंड डायरेक्शन. ठीक है. देन देखिए ए विंड वेन इज मेड अप ऑफ हॉरिजॉन्टल वेन विद अ पॉइंटर एंड अ टेल. द पॉइंटर देखिए इस टाइप के कुछ पॉइंटर वगैरह होते हैं, मतलब एरो टाइप का होता है. तो विंड वेन के अंदर ऐसे एक कप जैसे शेप के जैसे हो सकते हैं. तो उनके अंदर देखिए हवा जिस तरफ बहेगी तो वो उसी की तरफ जो है घूमना स्टार्ट करेगा. तो जिस तरफ से देखिए एरो जाएगा, बिल्कुल एरो जाएगा, उसके पीछे की तरफ से एयर जो है फ्लो होके जाती है उस तरफ. देखिए the pointer of the wind swing around the always point in the direction of the wind. For example, in a south wind the wind points towards the
साउथ। देखिए ये कह रहे हैं कि अगर साउथ विंड है, ठीक है ना, साउथ की तरफ वाले, तो ये जो वेन है वो पॉइंट करेंगे किसकी, टुवर्ड्स द साउथ। एयर एक्सर्ट्स प्रेशर, एयर एक्सर्ट्स प्रेशर, देखिए एयर जो है अपने आप में एक प्रकार का प्रेशर लगाता है। तो ये आपने देखिए आप देख भी सकते हो, जो इन्फ्लेटेड बैलून होता है मान लीजिए, देखिए तो उसके अंदर आप एयर देखिए जोर से पास करते हो, उसके अंदर ब्लो करते हो, तो ये एयर जो है एक प्रकार का प्रेशर लगाता है उन देखिए बैलून की उन वॉल्स पर, ठीक है, बैलून की उन लेयर्स पर। और जब बहुत ज्यादा देखिए एयर का प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है ना, तो बैलून जो है ब्रस्ट भी हो सकता है, ठीक है। So, and our earth is surrounded by a layer of air known as the atmosphere, ठीक है ना। हमारे अर्थ के ऊपर देखिए जो लेयर ऑफ एयर वगैरह बनी हुई है उसे हम क्या कहते हैं, एटमॉस्फेयर। एयर एक्सर्ट प्रेशर ओवर द ऑब्जेक्ट्स प्रेजेंट ऑन द अर्थ ड्यू टू इट्स वेट। एयर जो है अपने आप में एक प्रकार का मतलब अर्थ के ऊपर जो है प्रेजेंस ऑफ ड्यू टू वेट, ठीक है ना, इसके वेट के अकॉर्डिंग जो है किसी भी ऑब्जेक्ट का अपने वेट के अकॉर्डिंग जो उसके ऊपर प्रेशर लगाते हैं उसी प्रेशर को क्या कहते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। देखिए फिर से देखिए एयर एक्सर्ट प्रेशर ओवर द ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, एयर जो है एक प्रकार का ऑब्जेक्ट के ऊपर जो प्रेशर लगाते हैं दैट ऑब्जेक्ट विच इज प्रेजेंट ऑन द अर्थ, और जो इस अर्थ के अंदर प्रेजेंट है अपने वेट के कारण, तो उसे हम क्या कहते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्या कहेंगे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। नेक्स्ट देखिए एयर प्रेशर क्रिएट्स विंड एंड इन्फ्लुएंस द वेदर। एयर के कारण ही देखिए एयर प्रेशर के कारण ही एक प्रकार का विंड्स का क्रिएट होता है, मतलब विंड्स बनती है, और इसी इन्फ्लुएंस के कारण जो है वेदर भी चेंज होते रहते हैं। द विंड सिस्टम ऑफ आवर अर्थ क्लियर एंड क्लाउडी स्कीज रेन स्टॉर्म्स एक्सेट्रा आर ऑल कॉज्ड ड्यू टू अ डिफरेंस इन द प्रेशर इन टू रीजन, ठीक है ना। विंड का देखिए एक तरफ से दूसरी तरफ जाना जो है दोनों ही तरफ अलग अलग डिफरेंट टाइप के प्रेशर प्रोड्यूस होने के कारण ही होता है। द एयर प्रेशर हेल्प्स यू टू वॉक, देखिए एयर प्रेशर बिल्कुल आपको हेल्प करता है। कई बार आपने देखा है कि जब आप देखिए बाइसाइकिल वगैरह रन करवाते हैं या दौड़ते समय चलते समय पीछे से अगर एयर आगे की तरफ जा रही है तो आप आराम से चलते हैं, जबकि देखिए आगे से अगर तेज हवाएं मतलब हमारे सामने की तरफ आ रही है बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में, जैसे हमारा मूवमेंट इस तरफ है सामने से, तो इट मींस वी कैन नॉट एबल, या ये कहे कि हमको बहुत ज्यादा डिफिकल्टी होती है वॉक या राइड करने में बाइसाइकिल, ठीक है। सो द एयर प्रेशर हेल्प्स टू वॉक, राइड अ बाइसाइकिल, रो अ बोट and fly a kite in the direction of the wind, so when the wind comes from your back, ठीक है ना, जब भी आपके पीछे से जो हवाएं तेज बहेगी तो आप आगे की तरफ उसका मूवमेंट आपका बहुत अच्छे से होगा। देखिए दिस इज बिकॉज एयर प्रेशर पुशेस द बॉडी फॉरवर्ड, क्योंकि इस टाइप से एयर का जो प्रेशर है वो आपकी बॉडी को आराम से क्या करता है, पुश करता है फॉरवर्ड, और आपको चलने में आसानी होती है। देखिए if the above actions are performed when the wind is blowing towards you, then it becomes very difficult to do these activities, ठीक है ना। और अगर आप देखिए बिल्कुल सामने की तरफ जा रहे हैं, अभी मैंने बोला, और सामने बिल्कुल आप इस तरफ जा रहे हैं और सामने से जो एयर आपकी तरफ आ रही है तो आपका वॉक करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एयर एक्सर्ट प्रेशर इन ऑल डायरेक्शन, देखिए एयर जो है सभी डायरेक्शन के अंदर प्रेशर करते हैं, अप डाउन एंड साइडवेज, ठीक है ना, आपके ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ और साइडवेज भी। दिस इज द रीजन व्हाई फ्लैग्स एंड लीव्स फ्लटर इन द विंड, इसीलिए देखिए फ्लैग्स वगैरह जो है, लीव्स जो है फ्लटर मतलब देखिए इस टाइप से लहराती रहती है विंड के अंदर। बैलून्स एंड ट्यूब्स ऑफ द बाइसाइकिल फिल्ड विद एयर एक्सर्ट्स प्रेशर एंड कीप देम टाइट, ठीक है ना। बैलून्स और देखिए ट्यूब्स ऑफ जो बाइसाइकिल वगैरह है या मोटरसाइकिल वगैरह, कार वगैरह व्हीकल्स के अंदर जो है इनके अंदर एयर को भरा जाता है और ये एयर प्रेशर जो है उनको इन्फ्लेटेड फॉर्म में रखते हैं। When the pressure inside them become more than the atmospheric pressure due to overflow of air and they burst, ठीक है ना। और कई बार जब प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो ये जो ट्यूब्स टायर वगैरह है जो ब्रस्ट भी हो जाते हैं, मतलब फट भी जाते हैं। तो ऐसा मैंने बैलून के लिए आपको बता ही दिया है। When we drink water through a straw, the liquid rise due to the difference in the pressure of air inside and outside the straw, ठीक है, दैट इज ऑन द सरफेस ऑफ द लिक्विड। यूं कहें कि जब भी आप स्ट्रॉ से देखिए कोई भी देखिए मिल्क वगैरह या जूस वगैरह जो इस टाइप से पीते हैं तो जो प्रेशर के द्वारा जो आप क्रिएट करते हैं देखिए तो वो इसी वजह से होता है। देखिए स्ट्रॉ के अंदर जो भी जूस वगैरह वो इसीलिए आ जाता है हमारे माउथ के अंदर, बिकॉज वी आर जस्ट क्रिएटिंग द डिफरेंसेस इन द प्रेशर। देखिए हम जो प्रेशर है वो दोनों की तरफ क्या कर रहे हैं, अलग अलग करवा रहे हैं। देखिए टू शो दैट एयर एक्सर्ट प्रेशर, देखिए कैसे शो करना है कि एयर जो है प्रेशर को एक्सर्ट करता है। एन एम्प्टी टीन कैन चाहिए, ठीक है ना, टीन का कैन आता है छोटा सा, देखिए आप देख सकते हो। सम वाटर एंड बंसन बर्नर, ठीक है ना, कुछ वाटर या बंसन बर्नर जो है वो आप इसके अंदर ले सकते हैं। देखिए पोर अ लिटिल वाटर इन एम्प्टी टीन कैन, ठीक है, कुछ पानी जो है आपको एम्प्टी कैन के अंदर डालना है। हीट इट ओवर अ बंसन फ्लेम, मतलब देखिए इस टाइप का जो ट्राइपॉड स्टैंड है उसके ऊपर जो है आपको वाटर को जो पहले थोड़ा सा मतलब कि हॉट करना, मतलब हीट देना उसको, तो टिल इट बॉइल्स, जब तक ये बॉईल होना स्टार्ट नहीं हो जाए। फिक्स एंड लिड टाइटली ऑन इट, उसके बाद में उसके ऊपर एक ढक्कन देना है।
एंड पुल इट अंडर टैप वाटर। और उसके बाद में एकदम ढक्कन ढक्कन देखिए इस टाइप से, लीड जो है इस टाइप से रखना है आपको कि जब आप उसको मतलब देखिए लीड उसको कवर अप कर लीजिए अच्छे से, देन एयर जो है अंदर से या यूं कहीं की जो हॉटनेस है वो उस देखिए लीड की तरफ से बाहर नहीं जानी चाहिए। सो अंडर टैप वाटर, फिर उसको कूल अंडर देखिए टैप वाटर मतलब नल के पानी के नीचे धो देना है उसको। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, द कैन गेट्स डिस्टॉर्टेड, तो कैन जो है वो देखिए एकदम से पिचक जाएगा, एकदम से सिकुड़ जाएगा, ठीक है। ये देखिए इसका कारण क्या देखिए, द कैन गेट डिस्टॉर्टेड व्हेन कोल्ड वाटर फ्रॉम द टैप इज poured ओवर इट। कंक्लूजन क्या है, द एयर प्रेशर इनसाइड एंड आउटसाइड द एम्प्टी टिन कैन इज द सेम, ठीक है ना। एयर प्रेशर देखिए दोनों ही तरफ एक जैसा है। व्हेन वाटर इज बॉइल्ड, स्टीम पुशेस द एयर मूव आउट ऑफ द कैन, जब भी वाटर बॉयल किया तो उसकी स्टीम जो है वो उसको क्या करने दे रही है, देखिए बाहर की तरफ भेज रही है, क्या कर रही है, बाहर की तरफ भेज रही है। एंड ऑक्यूपाइज दैट स्पेस, और उसने उस स्पेस को जो है ऑक्यूपाइज कर लिया। बट व्हेन कोल्ड वाटर, जैसे आपने देखिए कोल्ड वाटर उसके ऊपर डाला, द स्टीम कंडेंस टू वाटर, और स्टीम जो है वो किसके अंदर चेंज हो गई, वाटर के अंदर चेंज होगी। जो स्टीम अंदर से पूरी तरह से भरी हुई थी वो किसके अंदर चेंज हो गई, वाटर के अंदर चेंज होगी। एंड द प्रेशर इनसाइड द कैन डिक्रीजेस, और अंदर की तरफ प्रेशर जो है वो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। द एयर प्रेशर आउटसाइड द कैन बीइंग मोर, तो बाहर की तरफ तो देखिए प्रेशर अभी भी वैसा का वैसा बना हुआ है, और अंदर की तरफ क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। देन क्रशेस द कैन, और इससे जो है कैन जो है वो क्या हो गया, क्रश हो गया। एंड दिस एक्टिविटी प्रूव्स दैट एयर एक्सर्ट प्रेशर, ठीक है ना। तो ये एक्टिविटी जो है हमारे प्रूव करती है कि एयर जो है क्या करती है, एक प्रकार का प्रेशर एक्सर्ट करती है। नेक्स्ट है देखिए हाई स्पीड विंड्स आर accompanied by reduced air pressure, ठीक है ना। बहुत ज्यादा देखिए तेज हवाएं जो चलने वाली होती है वो रिड्यूस करती है किसको, देखिए रिड्यूस होता है उनके अंदर देखिए एयर प्रेशर। व्हेन यू ट्राई टू ब्लो ओवर अ थिन लॉन्ग स्ट्रिंग, ठीक है। देखिए आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत ही इजी तरीके से दिया हो कि एक देखिए एक पेपर की आपने स्ट्रिप ले ली यहाँ पर, जैसे देखिए आप जो एक लॉन्ग जो पेपर की थिन स्ट्रिप है, तो इसके अंदर देखिए आप क्या करते हैं, पेपर इंस्टेड बीइंग पुश्ड डाउन लिफ्ट्स अप इन द एयर फ्रॉम द फार एंड, ठीक है ना। एक तरफ से आप इसको लिफ्ट अप करिए, द मोर एयर यू ब्लो द मोर इट मूव्स अप, जितनी ज्यादा आप एयर इसके अंदर डालोगे उतना ही देखिए ये जो है एयर जो है ऊपर की तरफ रहेगा। लेकिन जैसे आपने एयर कम की, ये नीचे की तरफ आएगा, फिर वापस आपने एयर ज्यादा की, ये और ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ऐसा क्या होता है, दिस इज बिकॉज द प्रेशर ओवर द पेपर स्ट्रिप गेट्स रिड्यूस्ड, ठीक है ना। प्रेशर जो है वो ओवर द पेपर जो है वो क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। व्हेन यू ब्लो एयर ओवर इट एंड बिलो द पेपर द एयर रिमेन्स स्टेडी, तो देखिए बिलो तो देखिए एयर वैसी की वैसी बनी रहेगी, और ऊपर जैसे आप उनको एयर जो है करोगे तो उसके पेपर के नीचे, पेपर के ऊपर जो है वो प्रेशर जो है हमारा वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। सो देयरफॉर द प्रेशर अंडर द स्ट्रिप ऑफ पेपर बिकम्स हायर कंपेयर टू द प्रेशर अबव इट। तो ये कह रहे हैं कि जो प्रेशर है वो अंडर द स्ट्रिप जो है नीचे की तरफ जो है वो क्या है, हायर है इन कंपैरिजन टू ऊपर वाले में, ठीक है। So this result in the upward lift of the paper strip। तो देखिए फिर से देखिए, प्रेशर अंडर द स्ट्रिप ऑफ पेपर बिकम्स हायर, पेपर देखिए पेपर के नीचे की तरफ जो प्रेशर है वो क्या है, ज्यादा है इन कंपैरिजन टू ऊपर, ठीक है ना, ऊपर वाली साइड पे अबव वाले। एंड दिस रिजल्ट, इसी वजह से जो है अपवर्ड लिफ्ट हो जाता है उस पेपर स्ट्रिप के अंदर। बर्ड्स एंड एयरक्राफ्ट फ्लाई इन द एयर एंड शिप सेल्स इन द रिवर यूजिंग द सेम प्रिंसिपल, ठीक है ना। जो बर्ड्स वगैरह या एयरक्राफ्ट वगैरह एयरप्लेन वगैरह होते हैं वो हवा में एकदम से तेजी से जाके उड़ते हैं, उनका रीजन यही होता है कि उनके भी अंदर ठीक इसी टाइप से जैसे कि स्ट्रिप ऑफ पेपर के बिकम्स हायर होता है, ठीक है ना, अंडर मतलब नीचे की तरफ जो है हायर प्रेशर होता है, तो हायर प्रेशर से ऑटोमेटिकली ऊपर लो प्रेशर के अंदर वो ऊपर की तरफ चले जाते हैं। देखिए सिमिलर ऑब्जर्वेशन इज मेड व्हेन यू ट्राई टू ब्लो ए क्रम्पल्ड पीस ऑफ पेपर, ठीक है ना, ए पेपर बॉल कीप जस्ट इनसाइड द माउथ ऑफ ए बॉटल एज यू ब्लो एयर नियर द माउथ, ठीक है ना, आपने बिल्कुल माउथ के नियर जो है आप एयर को ब्लो करोगे, द स्पीड ऑफ एयर इंक्रीजेस देयर एंड प्रेशर डिक्रीजेस, ठीक है ना। जैसे जैसे एयर की स्पीड जो है इनके अंदर इंक्रीज होती जाएगी, प्रेशर इनके अंदर डिक्रीज होता जाएगा। द एयर प्रेशर इनसाइड द बॉटल बिकम्स हायर इन कंपैरिजन टू द प्रेशर नियर द माउथ। तो एयर प्रेशर जो है बॉटल के अंदर की तरफ, ठीक है ना, बॉटल के अंदर की तरफ कैसा होता जाएगा, हायर होता जाएगा इन कंपैरिजन टू नियर द माउथ। एंड दिस पुशेस द पेपर बॉल्स आउट, दिस it becomes very difficult to force the paper inside। जबकि देखिए इसी के कारण जो है पुश होगा पेपर्स के बॉल आउट, मतलब उनको बाहर की तरफ भेजने के लिए, और इस टाइप का देखिए बहुत डिफिकल्ट होता है इस प्रकार के फोर्स को पेपर को इनसाइड रखने के लिए। देखिए ठीक है ना, समझ में आ रहा है। देखिए कुछ इस टाइप से ब्लोइंग एयर पुशेस द
पेपर बॉल आउट, ठीक है ना, इस टाइप से देखिए किया हुआ। आप जैसे बिल्कुल नीचे की तरफ तेज ब्लो एयर करेंगे तो हमारा देखिए जो प्रेशर है, ठीक है ना, वो हमारा देखिए ठीक वैसे ही जैसे एरोप्लेन के अंदर ये स्टेप से किया था, ये हमने पढ़ा था, ठीक है ना, पता है ना, देखिए इस टाइप से कि जो प्रेशर है, ठीक है ना, हमने एक्सर्टेड किया था यहाँ पे कि प्रेशर अंडर द स्ट्रिप ऑफ एयर बिकम्स कंपेयर टू द प्रेशर अबव इट, ठीक है ना, कैसा हो जाता है, हायर हो जाता है अंडर द स्ट्रिप। तो यहाँ पर भी देखिए इसी पेपर बॉल के नीचे की तरफ जो है, पेपर बॉल के नीचे जो है प्रेशर कैसा होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। नाउ द एक्टिविटी देखिए 8.2 क्या है, टू शो दैट व्हेन द स्पीड ऑफ एयर इंक्रीजेस द प्रेशर इज रिड्यूस्ड, ठीक है ना। जैसे देखिए हम स्पीड ऑफ एयर करेंगे इंक्रीज, ठीक है ना, जो अभी हमने यहाँ पे किया था, तो प्रेशर इनके अंदर से क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। टू बैलून्स लेंगे, ए लिटिल वाटर, ए थ्रेड एंड अ रॉड टू हैंग द बैलून्स, ठीक है ना। देखिए दो बैलून्स लेंगे, ठीक है, साथ में एक थ्रेड ले लेंगे इनके अंदर यूज करने के लिए, और साथ में थोड़ा सा पानी ले लेंगे और एक रॉड ले लेंगे जिनको इनको अपन को हैंग करना है। देखिए हाँ, अब देखिए फिल द बैलून्स विद अ स्मॉल अमाउंट ऑफ वाटर, दोनों ही बैलून्स को हमको जो है पानी से थोड़ा सा भर लेना है। देन ब्लो देम अप सो दैट दे आर इक्वल साइज, ठीक है ना, इस टाइप से इन दोनों को भरना है कि आपस में दोनों की दोनों जो है वो कैसे हो जाए, इक्वल साइज की हो जाए, ठीक है ना। इट मींस बोथ आर इन अटेनिंग द इक्वल इन साइज। टाई देम सेपरेटली विद द थ्रेड एंड हैंग देम एट इक्वल डिस्टेंस, दोनों को बराबर दूरी पे देखिए, ठीक है ना, इस रॉड के ऊपर हैंग कर लेना, मतलब टाई करके इसको बांध के यहाँ पे इसको लटका देना है। दे शुड नॉट टच ईच अदर, ब्लो एयर इन बिटवीन देम योर माउथ, ठीक है ना, आपस में एक दूसरे से दोनों टच नहीं करनी चाहिए और इन दोनों के बीच में आपको हवा जो है अब ब्लो करनी है। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, द बैलून्स मूव्स टुवर्ड्स ईच अदर व्हेन एयर इज ब्लोन इन बिटवीन देम, ठीक है ना, जैसे आप एयर इनको बीच में आप मतलब देखिए मतलब भेजोगे, देखिए एयर को, ठीक है, ब्लो करोगे, देन बैलून मूव्स टुवर्ड्स ईच अदर, ठीक है ना, दोनों बैलून्स जो है आपस में एक दूसरे के पास में आएंगे। देखिए when air is blown between the balloons the pressure gets reduced, जब आप एयर देखिए बीच में देखिए भेजोगे ब्लो करके, देन इनके अंदर से जो देखिए प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। एंड द प्रेशर आउटसाइड द बैलून बीइंग हायर, बाहर की तरफ तो क्या होगा ज्यादा और बीच में की तरफ क्या हो जाएगा कम, सो द बैलून बीइंग हायर pushes them towards each other. This proves that when the speed of wind is increased the pressure decrease, तो जैसे ही स्पीड ऑफ विंड जो है इंक्रीज किया जाएगा, प्रेशर जो है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए हाई स्पीड विंड्स लिफ्ट एंड ब्लो अवे रूफ व्हिच आर बिग, बहुत तेजी, देखिए कई बार आपने देखा होगा कि देखिए जो पुअर पीपल्स जो हाउसेस वगैरह होते हैं उनके अंदर जब तेजी से हवाएं चलती है, ठीक है ना, तो उनके टीन शेड वगैरह या ऊपर की जो रूफ होती है, जो रॉ बनी होती है, वो आराम से उड़ के चली जाती है, देखिए, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, दे ऑल्सो अप्रोच ट्रीज प्लांट्स एंड कॉजेस अ लॉट ऑफ डैमेज टू बिल्डिंग्स प्रॉपर्टीज एंड लाइव्स, ठीक है ना, बहुत सारी देखिए प्रॉपर्टीज और लाइव्स को बहुत ज्यादा ये डैमेज करते हैं, ठीक है। कैसे होता है देखिए, एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग, ये भी देखिए हम देख रहे हैं एक एक्टिविटी की हेल्प से कि एक्टिविटी 8.3 ये कह रही है कि द फॉलोइंग एक्टिविटीज जो हेल्प्स कर आपको कि कैसे एयर जो है हीटेड होगी, देन इट एक्सपांड्स। देखिए टू शो दैट एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग, तो देखिए क्या चाहिए, 2 ग्लास बॉटल चाहिए विद नैरो नेक्स, 2 बैलून्स चाहिए, 2 बीकर्स चाहिए कंटेनिंग नियरली 3/4 वाटर, और 2 बीकर भी चाहिए जिनके अंदर कम से कम 3/4 जो वाटर उनके अंदर फिल हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, stretch the balloons over the neck of the glass bottles, boil the water in one of the beakers and place a glass bottle in it, ठीक है ना। सबसे पहले देखिए बैलून्स को देखिए इस टाइप से स्ट्रेच कर लीजिए, ठीक है, और नेक ऑफ द ग्लास बॉटल के ऊपर देखिए आप उनको इस टाइप से पहना दीजिए, ठीक है। बॉयल द वाटर इन वन ऑफ द बीकर एंड प्लेस अ ग्लास बॉटल इन इट, ठीक है ना। एक बॉयल के अंदर देखिए, एक के अंदर आपको वाटर जो है इस टाइप से बॉयल करना है, ठीक है, और एक को ऐसा कैसा रखना है, देखिए आप, एंड कूल द वाटर इन द अदर बीकर बाय एडिंग सम आइस, और दूसरे को जो है थोड़ा सा हमको, देखिए दूसरे के अंदर हमको थोड़ा सा आइस के कुछ क्रिस्टल्स डाल के, ठीक है ना, आइस जो है मतलब हमारे पास वो डाल के उसको ठंडा करना है और इसको हमको गर्म पानी रखना है, ठीक है। कूल द वाटर इन द अदर बीकर एडिंग सम आइस एंड प्लेस द अदर ग्लास बॉटल इन इट। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, देखिए आप क्या ऑब्जर्व करोगे, ऑब्जर्वेशन, द बैलून गेट्स इन्फ्लेटेड व्हेन द बॉटल इज प्लेस्ड इन बॉइलिंग वाटर, जिस बॉइलिंग वाटर के अंदर देखिए जब आपने बॉइलिंग वाटर के अंदर इस देखिए बॉटल को रखा है, देन बैलून के अंदर एयर जो है इन्फ्लेटेड हो रही है, मतलब उसके अंदर भर रही है, ठीक है। जबकि देखिए जिस आइस क्रिस्टल वाले के अंदर रखा है तो उसके अंदर से एयर जो है अभी तक फिल हुई नहीं है, देखिए। सो द बैलून्स टाइड टू द नेक ऑफ द अदर बॉटल कैप्ट इन आइस कोल्ड वाटर गेट डिफ्लेटेड, मतलब जो एयर पहले से अवेलेबल थी वो भी उसके अंदर से चली गई है। सो देखिए कंक्लूजन क्या है, द एयर इनसाइड द बॉटल कैप्ट इन द बीकर ऑफ बॉइलिंग वाटर गेट्स हीटेड एंड एक्सपांड्स, ठीक है ना। एयर जो इसके अंदर होती है
वो क्या हो गई है, हीट हो चुकी है। मतलब जो इस बॉटल के अंदर जो एयर थी वो कैसे हो चुकी है, हीट हो गई, और हीट होने के बाद में वो क्या हो गई, एक्सपांड। तो एक्सपांशन बढ़ने से, ठीक है ना, इसका वॉल्यूम भी क्या हो गया, बढ़ गया, और वो वॉल्यूम जो है अब उसको कहां मिल रहा है, उस बैलून के इन्फ्लेटेड होके। Therefore, the balloon gets inflated. The reverse process takes place in the other bottle. और दूसरा है रिवर्स प्रोसेस हो रहा है, the air inside it contracts and therefore the balloon gets deflated. और बैलून जो है वो क्या हो रहा है, डिफ्लेटेड हो रहा है. So this activity proves that air expands on heating and contracts on cooling. ये जो एक्टिविटी है ये बता रही है कि एयर जो है हीटिंग पर तो कैसे हो जाती है, एक्सपांड, और कूलिंग पर कैसे हो जाती है, कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है ना। गैसेस एक्सपांड द मोस्ट सॉलिड द लिस्ट। तो देखिए सबसे ज्यादा जो एक्सपांशन है वो गैसेस के अंदर देखिए पाया जाएगा, मतलब गैसेस जल्दी से एक्सपांशन हो जाता है, और सॉलिड के अंदर जो है सबसे कम जो है एक्सपांशन होगा, मतलब लीस्ट एक्सपांशन होगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है वार्म एयर इज लाइट देन कोल्ड एयर, ठीक है ना। वार्म एयर जो भी होती है वो लाइट होती है किसके कंपैरिजन में, कोल्ड एयर के कंपैरिजन। देखिए कैसे, we have learned in the previous activity that air expands on heating and it occupies more space। हमने देखिए अभी देख लिया है कि एयर बहुत ज्यादा एक्सपांड होती है जब उसको हीट किया जाता है और ऑक्यूपाइज कर लेते हैं मोर स्पेस को, therefore it becomes a lighter than the sum amount of cold air, ठीक है ना। उसी के अमाउंट की, सेम अमाउंट की कोल्ड एयर से ये कैसी होती है, लाइटर होती है, और इसीलिए आपने देखा होगा कि हॉट एयर्स वगैरह जो होती है वो तेजी से ऊपर की तरफ जाती है बिकॉज दे आर लाइटर, ठीक है ना। दिस इज व्हाई कैंडल फ्लेम बर्न्स अपवर्ड एंड स्मोक राइजेस अप। कैंडल की फ्लेम की जो बर्न्स है वो भी ऊपर की तरफ जाती है, ठीक है ना, स्मोक वगैरह होते हैं वो भी राइजेस होते हैं। दिस इज आल्सो द रीजन व्हाई अ चपाती बैलेंस अप व्हेन इट इज बेक्ड, ठीक है ना। इसी कारण से जो चपाती के अंदर से देखिए जो एयर होती है वो भी बेक होने के बाद में तेजी से ऊपर की तरफ जाती है। द एयर एंड स्टीम मिक्सचर इनसाइड द रोल्ड चपाती एक्सपांड्स एंड राइजेस अप। When the air inside it expands too much, the chapati burst, ठीक है ना। अगर देखिए उसके अंदर बहुत ज्यादा एयर भर जाएगी then चपाती burst, मतलब एक तरफ से खुल जाएगी और सारी की सारी एयर जो है उसके अंदर से बाहर निकल जाएगी। So let us perform the activity show that warm air rises upwards। कैसे जो है warm air वाले जो है वो rises होते हैं upwards। देखिए एक और हमारे पास देखिए एक्टिविटी है, एक्टिविटी 8.4। देखिए क्या कह रही है, टू शो दैट वार्म एयर राइजेस अपवर्ड्स, ठीक है ना। ये हमको शो करना है कि वार्म एयर जो है हमेशा राइजेस होती है अपवर्ड्स, मतलब ऊपर की तरफ होती है। टू पेपर बैग्स, सम थ्रेड, अ बर्निंग कैंडल, अ थिन वुडन स्टिक, ठीक है ना। तो देखिए दो तो हमको एक देखिए कुछ देखिए एक तो बर्निंग कैंडल लेनी है, कुछ थ्रेड्स ले लेने, दो पेपर बैग ले लेने और एक थिन वुडन स्टिक ले लेना। बहुत इजी एक्टिविटी है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ एक बार। Hang the two paper bags in the inverted positions from the ends of the stick so that the open ends face downwards, ठीक है ना। नीचे से देखिए बैग्स खुले होने चाहिए और दोनों ही बैग्स को देखिए इस टाइप की दूरी पे रखना है, लटकाना, मतलब इस टाइप से कि दोनों का जो इक्विलिब्रियम है, मतलब जो ये बीच की जो स्टिक है वो एक तरफ झुकनी नहीं चाहिए, वो दोनों की तरफ क्या रहनी चाहिए, बराबर रहनी चाहिए, ठीक। एंड टाई अ पीस ऑफ थ्रेड इन द मिडल ऑफ द स्टिक। एक थ्रेड जो बीच इनके अंदर बीच में लगा देना और अरेंजमेंट ऐसा रखना चाहिए कि दोनों एक दूसरे से बैलेंस हो, ठीक है ना, दोनों एक दूसरे से कैसे दिखे, बैलेंस दिखे। नेक्स्ट दे रहे हैं प्लेस अ लाइटेड कैंडल बिलो वन ऑफ द बैग्स। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, एक के नीचे आपको, किसी भी एक के नीचे जो है आपको एक प्रकार की ये जो कैंडल जो है थोड़ी सी दूरी पे लगा देनी है, ठीक है। आफ्टर सम टाइम, देखिए अब आप देखिए आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद में देखिए सीधी सी बात है, जिस बैग के नीचे आपने कैंडल को रखा है उस बैग के अंदर की जो एयर है वो कैसे हो जाएगी, हॉट हो जाएगी। कैसे हो जाएगी, हॉट। और हॉट एयर हमेशा ऊपर की तरफ रहेगी। तो देखिए कुल मिला के देखिए लाइट हो जाएगी तो दूसरी तरफ वाली ऑटोमेटिकली जो उसके कंपैरिजन में कूल है वो कैसे चली जाएगी, डाउन में चली जाएगी, और हॉट वाली एयर जो है कहां आ जाएगी, ऊपर की तरफ आ जाएगी। देखिए सो bags under which the lighted candle is placed rises up and the balance of the bags get disturbed. The flame of the candle heats up the air above it and this air being warm। और एयर देखिए हीट हो जाएगी तो एयर कैसे हो जाएगी, वार्म हो जाएगी, साथ में कैसे हो जाएगी, लाइटर हो जाएगी अदर बैग वाले के कंपैरिजन में। The warm air rises up, fills the paper bags and pushes it up. Therefore the balance of the bags and get disturbed, and this activity proves that warm air is lighter than cold air and it rises upwards, ठीक है ना। ये देखिए बिल्कुल एक्टिविटी प्रूव करती है कि कैसे वार्म एयर जो है वो ऊपर की तरफ फ्लो होती है और फिर जो है वार्म एयर मतलब लाइट हो जाती है और फिर ऊपर की तरफ फ्लो होती है। तो देखिए ये कह रहे हैं कि वैन चलिए